अंडे का आमलेट बनाने या उसे उबालने के बाद ठंडा होने पर दोबारा माइक्रोवेव में गर्म करते हैं, जिसकी वजह से उसकी ग़िज़ाइयत जो है वो ख़त्म हो जाती है और ये करना सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकता है। चिकन को जल्दी गर्म करने के लिए माइक्रोवेव ओवन में रखा जाए तो उसमें मौजूद प्रोटीन जहरीले मादे में तब्दील होने लगती है। समंदर से हासिल होने वाली ग़िज़ाओं को सर्द दर्जा हरारत में ना रखा जाए तो उनमें बैक्टीरिया पैदा होने का इम्कान रहता है, जो कि गर्म करने से भी ख़त्म नहीं होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद परवेज़ खान। आज हम बात करेंगे माइक्रोवेव के हवाले से और उसके साथ ऐसी ग़िज़ाओं के बारे में जो कि माइक्रोवेव से अगर गुजर जाती हैं तो वो ग़िज़ाएँ जो हैं हमारे लिए ख़तरनाक हद तक जहरीली भी हो सकती हैं। बहरहाल वो 5 ग़िज़ाएँ कौन सी हैं? माहिरीन ग़िज़ाइयत का कहना है कि खाने को बार बार माइक्रोवेव ओवन में गर्म करना सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। जरीद सबक में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक खाने को बार बार गर्म करने से न सिर्फ उसकी मुफीद ग़िज़ाई अज्जा ख़त्म हो जाते हैं, बल्कि बाज़ खानों में तो इंसानी सेहत के लिए खतरनाक समझे जाने वाले बैक्टीरिया भी पैदा हो जाते हैं। ऐसे खानों में अंडे सरे फहरिस्त हैं। कुछ लोग अंडे का आमलेट बनाने या उसे उबालने के बाद ठंडा होने पर दोबारा माइक्रोवेव में गर्म करते हैं, जिसकी वजह से उसकी ग़िज़ाइयत जो है वो ख़त्म हो जाती है और ये करना सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकता है। अंडे या अंडों से बनी हुई किसी भी डिश को दोबारा गर्म करने पे साल्मोनेला जैसे बैक्टीरिया पैदा हो सकते हैं, जो फूड पॉइजनिंग का सबब बन सकते हैं। दूसरे नंबर पर आलूओं को दोबारा गर्म करना भी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुज़िर है, क्योंकि इस अमल से आलूओं में सी बोटुलिनम नामी बैक्टीरिया के लिए साजगार माहौल पैदा हो जाता है। चिकन का बचा हुआ सालन भी इन ग़िज़ाओं में से है जिन्हें बार बार गर्म करने से गुरेज करना चाहिए। बेहतर तरीका यह है कि रात के बचे हुए चिकन को अगर इस्तेमाल करना है तो उसे हल्की आंच पर दरमियाना दर्जा हरारत पर आहिस्ता आहिस्ता गर्म करें, ताकि उसमें मौजूद तमाम बैक्टीरिया मर जाएं। अगर चिकन को जल्दी गर्म करने के लिए माइक्रोवेव ओवन में रखा जाए तो उसमें मौजूद प्रोटीन जहरीले मादे में तब्दील होने लगती है। ऐसी ग़िज़ा खाने से मैदे में गैस पैदा होती है या फिर मैदा खराब हो जाता है। चावलों के बारे में भी माहिरीन की यही राय है कि इन्हें बार बार गर्म नहीं करना चाहिए। अगर आपको लाजमी तौर पर ये चावल खाने हैं तो ऐसा ना करें कि फ्रिज से निकाल कर फ़ौरन उसे माइक्रोवेव ओवन के अंदर डाल दें। ये अमल बाज़ औक़ात बैक्टीरिया की अफजाइश का सबब भी बन जाता है। इस हवाले से बेहतर तरीका यह है कि चावलों को फ्रिज से निकाल कर बाहर रख दें और जब वो मामूल के दर्जा हरारत पर आ जाएं तो उन्हें गैस के चूल्हे पर गर्म कर लें। सी फूड या मछली के बारे में भी माहिरीन ग़िज़ाइयत का कहना है कि ऐसी अशिया को उस वक़्त तक नहीं खाना चाहिए जब तक ये फ्रिज से कम अज़ कम 2 घंटे तक बाहर ना रखी हुई हो। अगर समंदर से हासिल होने वाली ग़िज़ाओं को सर्द दर्जा हरारत में ना रखा जाए तो उनमें बैक्टीरिया पैदा होने का इम्कान रहता है, जो कि गर्म करने से भी ख़त्म नहीं होते और ये बैक्टीरिया मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बन सकते हैं। मेरा ख्याल है कि ये मालूमात आप लोगों के लिए काफ़ी मुफीद साबित होंगी। आप लोगों को एहतियात करनी चाहिए कि जब भी आप कोई चीज़ को माइक्रोवेव से गुजारेंगे तो ये बातें आपके जहन में आ जानी चाहिए। तो लिहाजा डायरेक्ट चूल्हे पे हल्की आंच पे उसको गर्म करें, ना कि माइक्रोवेव के अंदर उसको डायरेक्ट आप ले जाएं, जिसकी वजह से वो जहरीली हो जाए और आपके लिए सेहत बख्श के बजाय मुज़िर सेहत हो जाए। अगर आपको ये मालूमात अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।